तो गाइस आज की वीडियो में 60,000 रुपये का बजट रेंज आपको पीसी बिल्ड दिखाने वाला हूँ, जिसके ऊपर आप गेमिंग आइडिया तो कर सकते हो, ग्राफिक डिजाइनिंग भी आपकी आराम से हो जाएगी। इसके अंदर हमने कंपोनेंट जो यूज करे हुए Ryzen 5 का 5500 प्रोसेसर, जिसके अंदर आपको 6 को बार सेट देखने के लिए मिल जाते हैं। मदरबोर्ड हमने इसकी यूज किया है गीगाबाइट का B450M के DDR4 2 रैम स्लॉट का मदरबोर्ड रहने वाला है। ग्राफिक कार्ड हमने इसके अंदर में यूज किया RTX 3050 6 GB VRAM का ग्राफिक कार्ड, जो कि Asus ब्रांड में रहने वाला है। एंड रैम और SSD की बात करें तो 16 GB की DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज में रैम यूज करी है, 512 GB की NVMe SSD यूज करे स्टोरेज के लिए। एंड पावर सप्लाई की बात करें तो पावर सप्लाई इसके अंदर यूज करें 550 वाट 80 प्लस ब्रोंज। एंड कैबिनेट आप देख सकते हो मैश में हमने यूज करा इसके अंदर में 4 फैन ARGB रहने वाला है। टोटल बिल्ड की कॉस्ट आपको मिल जाएगी 60,000 रुपये। अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड बाय करना चाहते हो तो कॉन्टैक्ट कर सकते हो रिक्स ऑफ इंडिया से दिए गए नंबर पे।